हम मजदूरों को गांव हमारे भेज दो सरकार, सूना पड़ा घर द्वार। पापा बाजार जाते हैं तो पापा को मारती है पुलिस। भूखा 4 दिन से। हम मजदूरों को गांव हमारे भेज दो सरकार, सूना पड़ा घर द्वार। मेरा पति भी खूब सीरियस है, बेटा भी सीरियस है। कंपनी वाला आने नहीं देता है, 2 बार 3 बार आया लेकिन लेके चला गया। मजबूरी में हम सब मजदूरी करते हैं, घर बार छोड़ करके शहरों में भटकते हैं। हो मजबूरी में हम सब मजदूरी करते हैं, घर बार छोड़ करके शहरों में भटकते हैं। जो लेकर हमको आए वो ही छोड़ गए मझधार, कुछ तो करो सरकार। हम मजदूरों को गांव हमारे भेज दो सरकार, सूना पड़ा घर द्वार। हमको न पता था कि ये दिन भी आएंगे, कोरोना के कारण घरों में सब छिप जाएंगे। हमको न पता था कि ये दिन भी आएंगे, कोरोना के कारण घरों में सब छिप जाएंगे। हम तो बस पापी पेट के कारण झेल रहे हैं मार, कुछ तो करो सरकार। हो सूना पड़ा घर द्वार। हम मजदूरों को गांव हमारे भेज दो सरकार, सूना पड़ा घर द्वार। हमारा सूना पड़ा घर द्वार।